राजधानी दिल्ली में आज सुबह हुई जबरदस्त बारिश की वजह से नई दिल्ली में कई जगह जल भराव देखने को मिला है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में विंडसर रोड की, जहां पर पानी से किस तरह से लबालब सड़क भरी हुई है और लोगों को खासी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें राजधानी दिल्ली की हैं, विंडसर रोड की हैं, जहां पर पानी से किस तरह से आप देख सकते हैं कि सड़कें लबालब भरी हुई हैं और लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।